नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं खांसी के कारण, लक्षण व इसके रामबाण घरेलू उपचार। दोस्तों, खांसी का संबंध फेफड़ों तथा शरीर के उन अंगों से होता है जो सांस लेने में फेफड़ों को सहायता प्रदान करते हैं। खांसी का रोग किसी भी मौसम में हो सकता है, लेकिन यह विशेष रूप से सर्दी के मौसम में होता है। एलोपैथी चिकित्सा विशेषज्ञों के अनुसार खांसी की उत्पत्ति विशेष प्रकार के जीवाणु से होती है। यदि खांसी की चिकित्सा कराने में देर हो जाए तो खांसी क्षय रोग का रूप ले लेती है, यानी कि टीबी के रूप में बदल जाती है। खांसी के कारण, खांसी वात, पित्त और कफ बिगड़ने के कारण होती है। श्वास नली की सूजन में धूल धुआं जाना, जल्दी जल्दी खाने के कारण खाने पीने की वस्तुएं अन्न नली में जाने के बजाय श्वास नली में चले जाना, रुक्ष पदार्थों का अधिक सेवन करना, मलमूत्र या छींक आदि के वेग को रोकना, खट्टी कसेली तीव्र वस्तुओं का अधिक सेवन करना, अधिक परिश्रम, अधिक मैथुन, सर्दी लगना, ऋतु परिवर्तन, दूषित हवा, तेज वस्तुओं का सूंघना, फेफड़ों पर गर्मी और सर्दी का प्रभाव अथवा घाव व फुंसी होना आदि खांसी का मुख्य कारण है। गले में रहने वाली उदान वायु जब ऊपर की ओर विपरीत दिशा में जाती है तो प्राणवायु कफ में मिलकर हृदय में जमे हुए कफ को कंठ में ले आती है, जिसके फलस्वरूप खांसी का जन्म होता है। घी तेल से बने खाद्य पदार्थों के सेवन के तुरंत बाद पानी पी लेने से खांसी की उत्पत्ति होती है। छोटे बच्चे स्कूल के आसपास मिलने वाले चूर्ण, चाट, चटनी व खट्टी मीठी दूषित चीजें खाते हैं, जिसे खांसी रोग का हो जाना लाजमी है। मूंगफली, अखरोट, बादाम, चिलगोजे व पिस्ता आदि खाने के तुरंत बाद पानी पीने से खांसी होती है। ठंडे मौसम में ठंडी वायु के प्रकोप व ठंडी वस्तुओं के सेवन से खांसी उत्पन्न होती है। क्षय रोग व सांस के रोग यानी अस्थमा में भी खांसी उत्पन्न होती है। सर्दी के मौसम में कोल्ड ड्रिंक पीने से खांसी होती है। ठंडे वातावरण में अधिक घूमने फिरने, फर्श पर नंगे पांव चलने, बारिश में भीग जाने, गीले कपड़े पहनने आदि कारणों से सर्दी जुकाम के साथ खांसी उत्पन्न होती है। क्षय रोग में रोगी को देर तक खांसने के बाद थोड़ा सा बलगम निकलने पर आराम मिलता है। आंतरिक ज्वर यानी टाइफाइड, खसरा, इन्फ्लुएंजा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस यानी श्वास नली की सूजन आदि रोगों में भी खांसी उत्पन्न होती है। खांसी के लक्षण। खांसी एक ऐसा रोग है जो विभिन्न रोगों के लक्षणों के रूप में उत्पन्न होता है, जैसे बुखार या क्षय यानी टीबी के साथ खांसी आना। खांसी के रोग में रोगी को बहुत पीड़ा होती है और खांसी उठने पर खांसते खांसते रोगी के गले व पेट में दर्द होने लगता है। खांसी के कारण रोगी रात को नहीं सो पाता और पूरी नींद नहीं सो पाने से रोगी का स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। खांसी होने से पहले मुंह व गले में कांटे जैसा महसूस होता है, गले में खुजली होती है तथा किसी वस्तु को निगलते समय गले में दर्द होता है। खांसी में रोगी को बार बार खांसना पड़ता है। सूखी खांसी में खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है, परंतु कफ वाली खांसी में खांसने के बाद कफ निकलता है। बलगम सफेद, पीला, काला किसी भी रंग का हो सकता है। खांसी 5 प्रकार की होती है। वातज खांसी यानी सूखी खांसी। वातज खांसी में हृदय, कनपट्टी, पसली, पेट और सिर में दर्द होता है। चेहरे की चमक समाप्त हो जाती है, मुंह सूख जाता है, शरीर का आकर्षण नष्ट हो जाता है और गला बैठ जाता है। खांसी बढ़ जाने के कारण आवाज में परिवर्तन के साथ शुष्क खांसी होती है, जिसमें कफ नहीं निकलता। पित्त की खांसी। पित्तज खांसी में वक्षस्थल, दाह, बुखार के साथ मुंह का सूखना, मुंह में कड़वापन, प्यास की अधिकता, पीली उल्टी, कटु स्राव, शरीर में दाह के साथ मुंह पर पीलापन आदि लक्षण उत्पन्न होते हैं। पित्त खांसी में रोगी की आवाज खराब हो जाती है। कफ की खांसी। कफज खांसी में मुख में कफ चिपटता हुआ महसूस होता है, सिर में दर्द, भोजन में अरुचि, शरीर में भारीपन तथा खुजली, खांसने पर गाढ़ा कफ आदि निकलने के लक्षण दिखाई पड़ते हैं। इसमें गर्मी से लाभ तथा सर्दी से हानि होती है। उर्क्षत जन्य क्षतज खांसी। उर्क्षत जन्य खांसी में फेफड़ों में घाव होकर खांसी होने लगती है। अधिक मैथुन, अधिक भार उठाना, अधिक चलना अथवा सख्ती से अधिक परिश्रम करना आदि कारणों से ही उर्क्षत की उत्पत्ति होती है। आरंभ में शुष्क खांसी और फिर कफ में रक्त आने लगता है। गले, हृदय आदि में दर्द का अनुभव, कभी कभी सुई चुभने जैसी पीड़ा, जोड़ों में दर्द, बुखार, श्वास लेने में परेशानी, प्यास लगना और स्वर में परिवर्तन, खांसी के वेग में कफ की खरखराहट आदि लक्षण दिखाई पड़ते हैं। क्षय कास। क्षय कास में शरीर सूखने लगता है, अंगों में दर्द रहता है, बुखार उत्पन्न होने के साथ जलन व बेचैनी महसूस होती है। शुष्क खांसी में कफ गले में जमा हो जाता है, थूकने के अधिक प्रयत्न में
कफ के साथ रक्त आने लगता है और शरीर पतला होने के साथ शक्ति नष्ट होने लगती है। खांसी में भोजन और परहेज। खांसी में पसीना आना अच्छा होता है। नियम से एक ही बार भोजन करना, जौ की रोटी, गेहूं की रोटी, साली चावल, पुराने चावल का भात, मूंग और कुल्थी की दाल, बिना छिलके की उड़द की दाल, परवल, तरोई, टिंडा, बैंगन, सहजना, बथुआ, नरम मूली, खरबूजा, गाय या बकरी का दूध, प्याज, लहसुन, बिजोरा, पुराना घी, मलाई, कैथ की चटनी, शहद, धान की खील, काला नमक, सफेद जीरा, काली मिर्च, अदरक, छोटी इलायची, गरम करके साफ पानी आदि खांसी के रोगियों के लिए काफी लाभकारी है। इनसे बचे। खांसी में नशे, गुदा में पिचकारी लगवाना, आग के सामने रहना, धुएं में रहना, धूप में चलना, मैथुन करना, दस्त रोग, कब्ज, सीने में जलन पैदा करने वाली वस्तुओं का सेवन करना, बाजरा, चना आदि रूखे अन्न खाना, विरुद्ध भोजन करना, मछली खाना, मलमूत्र आदि के वेग को रोकना, रात को जागना, व्यायाम करना, अधिक परिश्रम, फल या घी खाकर पानी पीना तथा अरबी, आलू, लाल मिर्च, कंद, सरसों, पोई, टमाटर, मूली, गाजर, पालक, सलजम, लौकी, गोभी का साग आदि का सेवन करना हानिकारक है। खांसी में सावधानी। खांसी के रोगी को प्रतिदिन भोजन करने के 1 घंटे बाद पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। इससे खांसी से बचाव के साथ पाचन शक्ति मजबूत होती है। खांसी का वेग नहीं रोकना चाहिए क्योंकि इससे विभिन्न रोग हो सकते हैं, दमा का रोग, हृदय रोग, हिचकी, अरुचि, नेत्र रोग आदि। काली मिर्च। काली मिर्च और मिश्री समान मात्रा में लेकर पीसकर बारीक चूर्ण बना लें। यह चूर्ण आधी चम्मच की मात्रा में प्रतिदिन 3 बार सेवन करने से खांसी ठीक होती है और बंद गला खुल जाता है। 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर चाटने से खांसी में आराम मिलता है। काली मिर्च का चूर्ण डालकर उबला हुआ दूध पीने से खांसी मिटती है। लगभग 5 काली मिर्च और 1/4 ग्राम सौंठ को पीसकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से कफ वाली खांसी ठीक हो जाती है। काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में लेकर पीस ले और इसमें इतना ही घी मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना ले। ये एक एक गोली मुंह में रखकर चूसने से सभी प्रकार की खांसी में राहत प्राप्त होती है। गाजर के रस में मिश्री मिलाकर आंच पर गाढ़ा होने तक पकाएं और इसमें पीसी हुई काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर सेवन करें। इससे गले में जमा कफ निकल जाता है और खांसी में आराम मिलता है। हल्दी। खांसी से पीड़ित रोगी को गले व सीने में घबराहट हो तो गर्म पानी में हल्दी और नमक मिलाकर पीना चाहिए। हल्दी का छोटा सा टुकड़ा मुंह में डालकर चूसते रहने से खांसी में आराम मिलता है। हल्दी को कूटकर तवे पर भून ले और इसमें से आधा चम्मच हल्दी गर्म दूध में मिलाकर सेवन करें। इससे गले में जमा कफ निकल जाता है और खांसी में आराम मिलता है। हल्दी और समुद्र फल खाने से कफ की खांसी दूर होती है। 10 ग्राम हल्दी, 10 ग्राम सज्जी खार और 180 ग्राम पुराना गुड़ मिलाकर पीस ले और इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाकर एक एक गोली सुबह शाम पानी के साथ लगातार 40 दिनों तक सेवन करें। इससे श्वास रोग और खांसी समाप्त हो जाती है। खांसी के साथ छाती में घबराहट हो तो हल्दी और नमक को गर्म पानी में घोलकर पीना काफी लाभप्रद होता है। टमाटर। टमाटर के टुकड़े कलई वाले बर्तन में थोड़ी देर तक गर्म करके इस पर गोदंती भस्म छिड़ककर खाने से खांसी और बुखार में लाभ मिलता है। शहद। थोड़ी सी फिटकरी को तवे पर भूनकर 1 चुटकी फिटकरी को शहद के साथ दिन में 3 बार चाटने से खांसी में लाभ मिलता है। 1 चम्मच शहद में आंवले का चूर्ण मिलाकर चाटने से खांसी दूर होती है। 1 नींबू को पानी में उबालकर गिलास में इसका रस निचोड़ लें और इसमें 28 मिलीलीटर ग्लिसरीन व 84 मिलीलीटर शहद मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 4 बार पिएं। इससे खांसी व दमा में काफी राहत मिलती है। 12 ग्राम शहद को दिन में 3 बार चाटने से कफ निकलकर खांसी ठीक हो जाती है। चुटकी भर लौंग को पीसकर शहद के साथ दिन में 3 से 4 बार चाटने से आराम मिलता है। लाल इलायची भूनकर शहद में मिलाकर सेवन करने से खांसी में आराम मिलता है। कपूर। 1 से 4 ग्राम कपूर कचरी को मुंह में रखकर चूसने से खांसी ठीक होती है। बच्चों को खांसी में कपूर को सरसों तेल में मिलाकर छाती और पीठ पर मालिश करने से खांसी में राहत मिलती है। सौंफ। 2 चम्मच सौंफ और 2 चम्मच अजवाइन को 500 मिलीलीटर पानी में उबालकर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर हर घंटे में 3 चम्मच रोगी को पिलाने से खांसी में लाभ मिलता है। सौंफ का 10 मिलीलीटर रस और शहद मिलाकर सेवन करने से खांसी समाप्त होती है। सूखी खांसी में सौंफ मुंह में रखकर चबाते रहने से खांसी दूर हो जाती है। केला।
केले के सूखे पत्तों को मिट्टी के बर्तन में रखकर आग में जलाकर राख बना लें। यह आधा ग्राम राख शहद के साथ मिलाकर चाटने से खांसी के रोग में राहत प्राप्त होती है। क्षय रोग में खांसी का प्रकोप होने पर केले के तने का 20 मिलीलीटर रस दूध में मिलाकर पीने से बहुत लाभ मिलता है। केले का छिलका जलाकर इसके राख बनाकर रख लें और आधे ग्राम की मात्रा में यह राख शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से पुरानी व सूखी खांसी ठीक हो जाती है। केले के फूलों का रस निकालकर इसका 10 से 20 मिलीलीटर शरबत बनाकर मिश्री या चीनी मिलाकर सुबह शाम पीने से खांसी में राहत प्राप्त होती है। लगभग 2-2 चम्मच केले का शरबत हर 1 घंटे में पीने से पुरानी खांसी में राहत मिलती है। तेज पत्ता के पेड़ की छाल और पीपल बराबर मात्रा में पीसकर चूर्ण बनाकर इसमें 3 ग्राम शहद मिलाकर चाटने से खांसी दूर होती है। लगभग 1 चम्मच तेज पत्ते का चूर्ण शहद के साथ सेवन करने से खांसी में राहत मिलती है। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।